भारत खान पान का भंडार है। यहाँ हर रसोई में पारंपरिक एवं आधुनिक रूप से खाना बनाया जाता है। इस भंडार को खोजने के लिए स्वाद एक अनोखा जरिया है। यह चैनल भोजन प्रिय के लिए एकमात्र खोज है। बॉइल्ड एग डोसा। सबका पसंदीदा बॉइल्ड एग इस्तेमाल करके आज डोसा बनाएंगे। तो चलिए देखते हैं इसे बनाने की विधि। आवश्यक सामग्री: चावल 100 ग्राम, उसना चावल 50 ग्राम, उड़द दाल 50 ग्राम, मेथी 1 चम्मच, चना दाल 2 चम्मच, चूड़ा 50 ग्राम, अंडा 3, प्याज 10 ग्राम, हरी मिर्च 5 ग्राम, काली मिर्च पाउडर 3 ग्राम, नमक स्वाद अनुसार, मक्खन 10 ग्राम, लाल मिर्च पाउडर 3 ग्राम, धनिया पत्ता 5 ग्राम। बनाने की विधि। डोसा का बैटर बनाने के लिए पहले एक बर्तन में चावल, उसना चावल, उड़द दाल, मेथी, चना दाल, चूड़ा और पानी डाल के अच्छे से मिला के 2 से 3 घंटे भिगो लें और अच्छे से पीस के 6 से 7 घंटे के लिए फूलने छोड़ दें। अब तवे पे पानी छिड़क के पोंछ लें और उस पे डोसा बना लें। तेल डालें और उबले हुए अंडे को डोसे पे डाल के कट कर लें। ऊपर से प्याज, हरी मिर्च, काली मिर्च पाउडर, थोड़ा नमक डाल मिला के पूरे डोसे पे फैलाएं। बाद में मक्खन डाल के अच्छे से मिला के ऊपर से लाल मिर्च पाउडर, धनिया पत्ता डाल के पकने दें। अब डोसे को कट करके छोटे छोटे टुकड़ों में फोल्ड कर लें। और एक प्लेट में निकालें। बॉइल्ड एग डोसा तैयार है। इसे आप चटनी और सांभर के साथ खा सकते हैं। यह हेल्दी और टेस्टी डोसा आपको जरूर पसंद आएगा। तो जल्दी से ट्राई करें और ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल स्वाद को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।